दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक हाइड्रोलिक प्रेशर लाइन है और आप देख रहे हैं पाइप से कितना कचरा निकल रहा है। पंप ने काम करना बंद कर दिया था और पाइप खोल के मोटर धीरे धीरे घुमाने पे ये कचरा निकल रहा है। इसलिए आप अपने हाइड्रोलिक मशीन का ध्यान रखें, साफ़ ऑयल डालें। अगर पुराना ऑयल भी डाल रहे हैं तो उसको एक बार फिल्टर कर लें, अच्छा से साफ़ करके डालें। टैंक के अंदर की सफाई भी 2-3 महीने पे एक बार ज़रूर करें, नहीं तो यही हालत होगी। आप देख रहे हैं, इस पर कोई विश्वास नहीं करेगा कि इतना कचरा निकल सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।